हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्वप्निल करंट अफेयर्स हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी सीजीएल का जो टीयर 2 एग्जामिनेशन हुआ है मैथमेटिक्स का 7 फरवरी 2018 यानी आज के दिन जो पेपर हुआ है 10:30 से 12:30 बजे तक जो एग्जामिनेशन हुआ है उसका एनालाइज जो है इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चन किस टॉपिक से कितने पूछे गए थे और लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या था एग्जाम का, वो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। नंबर सिस्टम की अगर बात करेंगे तो HCF और LCM के जो क्वेश्चन थे वो नंबर ऑफ क्वेश्चन 3 से 4 पूछे गए थे और इजी टू मॉडरेट लेवल के थे। परसेंटेज की अगर बात करेंगे तो 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे और इजी लेवल के थे। एवरेज के क्वेश्चन 3 से 4 पूछे गए थे, इजी टू मॉडरेट। टाइम एंड वर्क के 4 से 5 क्वेश्चन पूछे गए थे जो इजी लेवल के थे। प्रॉफिट एंड लॉस एंड डिस्काउंट के जो क्वेश्चन थे वो 9 से 10 थे जो इजी टू मॉडरेट थे, थोड़ा कैलकुलेटिव थे। रेशियो के क्वेश्चन जो थे वो 4 से 5 पूछे गए थे, इजी टू मॉडरेट। टाइम एंड डिस्टेंस के जो क्वेश्चन थे वो इजी लेवल के थे और 4 से 5 क्वेश्चन यहाँ पे आपको टाइम एंड डिस्टेंस से देखने को मिलेंगे। इंटरेस्ट यानी कंपाउंड इंटरेस्ट एंड सिंपल इंटरेस्ट के जो क्वेश्चन थे वो 4 से 5 थे जो मॉडरेट लेवल के थे। ज्योमेट्री जो थी वो डिफिकल्ट पूछी गई थी और नंबर ऑफ क्वेश्चन 7 से 8 यहाँ पे पूछे गए थे। मेंसुरेशन के क्वेश्चन 10 से 12 जो काफी कैलकुलेटिव थे। ट्रिग्नोमेट्री, हाइट एंड डिस्टेंस के जो क्वेश्चन थे वो 6 से 7 पूछे गए थे जो इजी टू मॉडरेट यानी मॉडरेट लेवल के थे, थोड़ा सा डिफिकल्ट भी इन्हें कह सकते हैं। हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन भी इजी टू मॉडरेट थे और 3 क्वेश्चन यहाँ पूछे गए थे। DI जो काफी कैलकुलेटिव था, नंबर ऑफ क्वेश्चन 5 पूछे गए थे, थोड़ा सा डिफरेंट था और काफी कैलकुलेटिव था। अलजेब्रा के क्वेश्चन 10 से 11 थे जो मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल के थे। मिक्सचर एंड एलिगेशन के क्वेश्चन भी 2 से 3 पूछे गए थे जो इजी लेवल के थे। जो टोटल ऑफ नंबर ऑफ क्वेश्चन थे वो 100 थे 200 नंबर के लिए। और अगर लेवल ऑफ डिफिकल्टी कहा जाए एग्जामिनेशन की तो डिफिकल्ट लेवल का एग्जामिनेशन था। अगर बात करेंगे कुछ क्वेश्चंस की तो कुछ क्वेश्चन नेट पे अवेलेबल थे, वो मैंने यहाँ पे आपके सामने स्लाइड में दे रखा है, आप इसे एक बार नोट डाउन कर लीजिए और यही सारे क्वेश्चन आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो इन क्वेश्चंस को और सॉल्व कर सकते हो। तो अगर ये कहा जाए कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पेपर जो था वो डिफिकल्ट लेवल का था तो वो गलत नहीं होगा। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस वेयर वेरी लेंथी एंड वेरी कैलकुलेटिव एंड टाइम डिमांडिंग, यानी आपको टाइम देना है। कैलकुलेटिव क्वेश्चन थे, आपको काफी कैलकुलेशन की जरूरत थी। कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे जो थे, हमेशा जो क्वेश्चन पूछता है कुछ रिपीट पूछता है तो वो क्वेश्चन नहीं थे, कुछ नए क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए और वीडियो को अगर हो सके तो शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स तक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जो इंग्लिश का जो पेपर है, इंग्लिश का जो एनालाइज है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने पूछे गए थे, किस टॉपिक से और लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या था इंग्लिश का, वो भी आपको आने वाले वीडियोज में देखने को मिलेगा। तो आप चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।